तार अंसारी की मौत नहीं हुई है हत्या की साजिश मायावती ने उच्च स्तरीय जांच की मांग की अखिलेश यादव ने कहा है कि जो हुकूमत जिंदगी की हिफाजत ना कर पाए उसे सत्ता में बने रहने का हक नहीं यूपी हाई अलर्ट पर है यूपी की राजनीति समंदर की तरह गहरी है जो नायक लगता है वो माफिया निकल आता है और जो माफिया होता है उसमें लोग नायक देख लेते हैं इस चुनाव के दौरान कई बड़ी घटनाएं हो गई जो आपको चुनावी मुद्दों से दूर ले जाती रही आप चाह कर भी अपनी खस्ता हालत पर चर्चा नहीं कर पाएंगे विपक्षी दल कांग्रेस को आयकर विभाग ने सत्रह सौ करोड़ के नोटिस भेजे हैं उत्तर प्रदेश सरकार ने मुख्तार अंसारी की मौत की जांच के आदेश दिए हैं मेडिकल बुलेटिन कहती है कि हार्ट अटैक से मौत हुई मगर अब जुडिशियल मजिस्ट्रेट की टीम जांच करेगी मुख्तार अंसारी के परिवार के सदस्य पिछले एक साल से इलाहाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में याचिका लेकर दौड़ रहे थे कि बांदा की जेल में उनकी जान को खतरा है एक मौके पर इलाहाबाद हाईकोर्ट ने जेल में उनकी सुरक्षा बढ़ाने के आदेश भी दिए और सुप्रीम कोर्ट में यूपी सरकार ने कहा भी कि जरूरत पड़ी तो उनकी सुरक्षा बढ़ा दी जाएगी मुख्तार अंसारी ने कोर्ट में बताया था कि उन्हें 19 मार्च को और उससे 40 दिन पहले खाने में जहर दिया गया क्या यह आरोप अपने आप में काफी नहीं था कि यूपी सरकार इसे लेकर सतर्क होती और ऐसा कुछ करती जिससे संदेह की कोई गुंजाइश न रहती खासकर तब जब पांच बार के विधायक रहे मुख्तार अंसारी की मौत से ठीक 11 महीने पहले प्रयागराज में सांसद और विधायक रहे अतीक अहमद की हत्या की जा चुकी थी इस मामले की जांच की कहानी कहां पहुंची है अगर आप भी किसी से पता कर हमें बता दें अच्छा रहेगा पुलिस की सुरक्षा में एक सांसद की हत्या के मामले को मीडिया ने भुलाने में बहुत जल्दी की उस समय जरूर लवलेश तिवारी अरुण मौर्य और मोहित सिंह को हत्या के आरोप में गिरफ्तार किया गया लेकिन इनके पास हत्या में प्रयुक्त लाख लाख वाली पिस्टल कहां से आई इन सब का ठोस जवाब उस वक्त नहीं मिला इस हत्या में जिस ब्रांड की पिस्टल का इस्तेमाल हुआ उसी तरह की पिस्टल का इस्तेमाल पंजाबी गायक सिद्धू मूसेवाला की हत्या में हुआ था अप्रैल दो में मुख्तार अंसारी को पंजाब की रोपड़ जेल से यूपी लाया गया 28 मार्च 2023 को अतीक अहमद को गुजरात की साबरमती जेल से यूपी लाया गया और एक महीने के भीतर उनकी हत्या हो गई इतने गंभीर संदेहों और संयोगों के बीच क्या मजिस्ट्रेट की जांच पर्याप्त होगी यह वही पत्र है जो 21 मार्च को मुख्तार अंसारी की तरफ से कोर्ट में पेश किया गया इसमें लिखा है कि 19 मार्च को रात्रि में भोजन उपलब्ध कराया गया उसमें कोई विषाक्त पदार्थ मिलाकर खाने में दिया गया था, जिसके बाद प्रार्थी गंभीर रूप से बीमार हो गया हाथ पैर की नसों में दर्द होने लगा फिर शरीर की संपूर्ण नसों में बहुत ज्यादा दर्द होता है ऐसा लगा जैसे प्रार्थी की मृत्यु हो जाएगी घबराहट का एहसास हो रहा था इसके पूर्व प्रार्थी पूर्ण रूप से स्वस्थ था आज से चालीस दिन पूर्व प्रार्थी के भोजन में किसी प्रकार का धीमा जहर दिया गया जिसके चलते प्रार्थी का खाना जो जेल स्टाफ बनाता था और चक्कर प्रार्थी को देता था उन सभी स्टाफ सहित प्रार्थी की तबियत बहुत खराब हो गई थी जिसके संबंध में प्रार्थी और सभी स्टाफ का इलाज किया गया था 21 मार्च के इस पत्र में मुख्तार अंसारी ने लिखा था कि कारागार बांदा में जान को खतरा है और किसी भी समय अनहोनी घट सकती है इस पर मुख्तार अंसारी के के हैं और उनके वकील रणधीर सिंह सुमन के। मीडिया में वकील रणधीर सिंह सुमन का बयान छपा है कि मुख्तार को दूध में जहर दिया गया स्लो पॉइजन के कारण उनकी मौत हुई है अमर उजाला ने लिखा है कि जहर की शिकायत के बाद बांदा जेल के जेलर और डिप्टी जेलर को निलंबित कर दिया गया मगर जहर के मामले में नहीं बल्कि विभागीय कार्यों को दो दो की की जानकारी नहीं मिलती है कि इस मामले में क्या ठोस एक्शन लिया गया और इलाज में जहर की पुष्टि हुई है या नहीं या जब मुख्तार अंसारी ने जहर मिलाने की लिखित शिकायत की तब इस मामले में क्या जांच हुई मुख्तार अंसारी के वकील ने हाईकोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में अर्जी भी दी थी। अमर उजाला ने लिखा है कि हाई कोर्ट व सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल कर मुख्तार की जान को खतरा बताया गया उनके स्वास्थ्य व सुरक्षा के इंतजाम की प्रतिदिन रिपोर्ट जमा करने की मांग की गई दवायर द्वारा देखी गई एक आदेश की प्रति की अनुसार। के अनुसार एमपी एमएलए अदालत बाराबंकी के न्यायाधीश कमलकांत श्रीवास्तव ने अंसारी के एक आवेदन पर सुनवाई करते हुए जेल अधीक्षक बांदा को 29 मार्च तक जहर दिए जाने के मामले में उनके स्वास्थ्य और सुरक्षा की एक रिपोर्ट सौंपने का निर्देश दिया था लेकिन बांदा जेल में दो दो बार जहर देकर मारने के प्रयास की रिपोर्ट जिम्मेदारों ने अदालत में अभी तक नहीं सौंपी है ऐसा अमर उजाला ने लिखा है रिपोर्ट जमा करने से एक दिन पहले अट्ठाईस मार्च को उनकी मौत हो गई 15 दिसंबर 2023 को मुख्तार अंसारी के बेटे उमर अंसारी की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई थी याचिका में उमर अंसारी ने कहा कि बांदा जेल में, में, में मुख्तार अंसारी को जेल में कोई नुकसान नहीं होगा। तब यूपी सरकार ने कहा कि जरूरत हुई तो जेल के भीतर भी सुरक्षा बढ़ा दी जाएगी जस्टिस ऋषिकेश रॉय और जस्टिस संजय करोल की बेंच मामले की सुनवाई कर रही थी उमर अंसारी के वकील कपिल सिब्बल ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि यह खतरा बहुत गंभीर है क्योंकि बीजेपी के विधायक कृष्णानंद राय की हत्या के आठ आरोपियों में से चार आरोपियों की हत्या की जा चुकी है इनमें से एक आरोपी की हत्या तब कर दी गई जब उसे कोर्ट में पेश किया जा रहा था इसलिए यह खतरा बेहद गंभीर है हम आपको बता दें कि जून 2023 में लखनऊ में भरी अदालत के बीच संजीव माहेश्वरी की हत्या कर दी जाती है संजीव माहेश्वरी मुख्तार अंसारी का सहयोगी बताया जाता था और विधायक कृष्णानंद राय की हत्या में आरोपी था 24 साल का विजय यादव वकील बनकर आता है और सेमी ऑटोमेटिक पिस्टल से संजीव माहेश्वरी की हत्या कर देता है विजय यादव ने बताया था कि इसके लिए उसे लाख रुपए दिए जाने थे इस मामले में अंतिम स्थिति क्या है हम बताने में असमर्थ हैं कृष्णानंद राय की हत्या में मुन्ना बजरंगी भी एक आरोपी था जिसकी बागपत जेल में गोली मारकर हत्या कर दी गई जुलाई 2018 में जेल के भीतर उसे 10 गोलियां मारी गई इस मामले में एक और कैदी सुनील

उनकी हत्या के चार आरोपियों की हत्या हो जाती है क्या इसमें किसी को संदेह नहीं होता कि मामला हत्यारों तक पहुंच रहा है या कहीं और जा रहा है इन उदाहरणों को सामने रखकर देखने से यह मामला केवल माफिया की मौत का नहीं लगता है यूपी में जेल के भीतर हत्या कोर्ट में हत्या पुलिस की सुरक्षा में हत्या एनकाउंटर और जहर देकर मारने का आरोप गंभीर सवाल खड़े कर रहे हैं राज्य की सुरक्षा में इस तरह की घटनाएं चिंता का विषय हैं। सजा काट रहे अपराधियों को जेल के भीतर और पुलिस की सुरक्षा में हत्या कर दी जाए तो जाहिर है मुख्तार अंसारी की मौत को लोग सामान्य मौत की तरह नहीं देखेंगे हम भारत में रहते हैं रूस में नहीं जहां विपक्ष के नेता नेवेलनी की मौत हो जाती है आरोप लगता है कि जेल में जहर दे दिया गया होगा कृष्णानंद राय की हत्या के आरोपियों की इस तरह से हत्या होती है जाहिर है मुख्तार अंसारी की जान को खतरा इतना हल्का नहीं रहा होगा सुप्रीम कोर्ट में एडिशनल सोलिसिटर जनरल ने यूपी से बाहर की जेल में भेजने का विरोध किया तीन महीने के भीतर मुख्तार अंसारी की मौत हो जाती है बहस के दौरान कपिल सिब्बल ने कहा था कि तीन मई 2023 को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने सुरक्षा बढ़ाने के आदेश दिए थे क्योंकि 18 मई 2023 को कुछ अज्ञात और संदिग्ध लोग मुख्तार अंसारी के बैरक में गए थे इसे भी ध्यान रखना चाहिए दो बार जहर देने के अलावा अज्ञात लोगों के बैरक में जाने की घटना पर क्या जांच हुई वह जांच भरोसे के लायक थी या नहीं यह सब अब खुला प्रश्न है 26 मार्च को मुख्तार अंसारी को अस्पताल में भर्ती कराया जाता है मीडिया रिपोर्ट में लिखा गया है कि डॉक्टरों ने कहा कि ज़्यादा भोजन करने से कब्ज हो गया था उसी दिन 14 घंटे की जांच के बाद उन्हें जेल में भेज दिया गया इसके बाद जानकारी छपी है कि मुख्तार ने रोजा रखा था उन्होंने कुछ खाया पिया नहीं फल लिया और खिचड़ी खाई इसके बाद उनकी तबीयत बिगड़ गई उल्टी आने लगी और बेहोशी की हालत में अट्ठाईस मार्च की शाम रानी दुर्गावती मेडिकल कॉलेज में लाया गया जहां उनकी मौत हो गई बिल्कुल करेंगे और जो कार्रवाई करनी है सब कोर्ट के माध्यम से और न्यायिक के रास्ते से आगे बढ़ेंगे और हमें न्यायपालिकाओं पर पूर्ण विश्वास किस -किस तो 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 है किसकी संलिप्तता लगती है आपको हम कुछ नहीं कहना चाहेंगे इस समय सब जाँच का विषय है जो अदालत फैसला करेगी हमको यकीन है कि वो इन आपको लगता है जानबूझ के किया गया करत है ये अब इसमें भी भैया कुछ कहना और छुपा रह गया है जो व्यक्ति अपनी ना बंद कर पाता हो जो व्यक्ति इतना कमज़ोर हो कि उसको खुद ही जेल प्रशासन लेकर आई सी यू आता हो और खुद ही बारह घंटे बाद चौदह घंटे बाद उसको फिट बताकर फिट ठोक कर जाइए आप ठीक है और चौदह घंटे बाद जेल की तन बैरिक में भेज दिया जाता हो दो दिन उन्होंने अपनी रात कैसे बिताई होगी ये मैं सोच सकता हूँ जब आज साढ़े तीन बजे मुझे टेलीफोन पे उन्होंने कहा है कि मैं इस हालत में भी नहीं हूँ कि मैं जेल के वी रूम तक जा सकती बैरिक से लेता हूँ तो अब आप सोचिए प्रशासन की जांच पे भरोसा करेंगे या सीधे न्यायपालिका जाएंगे न्यायपालिका न्यायपालिका न्यायपालिक बेटे उमर अंसारी ने आरोप लगाया है कि उन्हें आईसीयू में पिता से मिलने नहीं दिया गया जबकि वे अपने बीमार पिता से मिलने के लिए 900 किलोमीटर चलकर आए थे उमर का आरोप है कि पिता की मौत की खबर पहले मीडिया से मिली प्रशासन ने नहीं दी मुख्तार अंसारी के भाई अफजाल अंसारी 26 मार्च को मुख्तार अंसारी से मिले थे उनका बयान है कि मुख्तार ने कहा था कि जेल में भोजन में जहर दिया गया अफजाल ने कहा कि हालत काफी बिगड़ गई थी जेल में ही उपचार चलता रहा लेकिन जब सब कुछ बिगड़ गया तो अस्पताल ले जाया गया होगा अफजाल ने एक और गंभीर आरोप लगाए हैं कि उसरी चट्टी कांड में गवाही शुरू होने वाली थी उनकी गवाही से आरोपी को सजा हो सकती थी एक रिपोर्ट में है कि पूर्व एमएलसी विजय सिंह को बचाने के लिए मुख्तार को गवाही देने से रोका जा रहा था उमर अंसारी ने सुप्रीम कोर्ट में दी गई अपनी याचिका में में इसका जिक्र किया था कि मुख्तार अंसारी उन मामलों में भी गवाह हैं जिसमें बीजेपी के कई प्रभावशाली नेता आरोपी हैं इस कारण से उनकी हत्या करने की कोशिशें की जा सकती हैं मुख्तार अंसारी की मौत और अतीक अहमद की हत्या की डिटेल ठीक से देखिए अतीक अहमद की हत्या के समय भी बहुत सारी खबरें छपी थी याती अहमद ने सफेद सफेदपोश लोगों के नाम ले लिए इनमें अफसर मंत्री और बिल्डर हो सकते हैं लिहाजा सबके होश उड़ गए थे लेकिन हत्या के आरोप में पकड़े जाते हैं 22 23 साल के लड़के यूपी पुलिस अपना दावा कर सकती है कि एनकाउंटर से लेकर जेल में हाई प्रोफाइल कैदी की हत्या के मामले में उसका रिकॉर्ड बहुत अच्छा नहीं लगता इस मामले में भी कहानियां इतनी उलझा दी जाएंगी कि तह तक पहुंचना मुश्किल हो जाएगा जनता को यही बताया जाएगा कि एक माफिया की मौत हुई है लेकिन यह चिंता की बात है कि इस मौत के पीछे किसी नए प्रकार के माफिया का उदय तो नहीं हो रहा है इसकी चिंता ज्यादा कीजिए अगर माफिया का धर्म नहीं होता है तो याद रखिएगा माफिया की जाति होती है उसकी अपनी पार्टी भी हो सकती है 17 अप्रैल 2023 को हमने रवीश कुमार ऑफिशियल अपने यूट्यूब चैनल पर अतीक अहमद की हत्या पर डिटेल में वीडियो बनाया था इस वीडियो में मीडिया में छपी कुछ बातों को लेकर हमने आमने सामने रखा और दिखाया कि क्या कहा जा रहा है और क्या छिपाया जा रहा है आप उस वीडियो को पूरा देखिए फिलहाल यूपी पुलिस की काबिलियत को समझने के लिए उसी वीडियो से आपको एक छोटा सा हिस्सा दिखाना चाहते हैं उस वीडियो का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे अमर उजाला में अनूप ओझा की रिपोर्ट की हेडिंग देखिए हिरासत में अतीक अशरफ की हत्या पुलिस की लापरवाही का नतीजा रिपोर्ट में अनूप लिखते हैं कि पुलिस की तरफ से हर कदम पर चूक हुई है रिमांड के दौरान जहां माफिया और उसके भाई के वकील को भी 100 मीटर दूर रहने की इजाजत कोर्ट ने दी थी वहां मेडिकल मुआयने से पहले अस्पताल के गेट पर मीडिया कर्मियों को सवाल करने की छूट कैसे दी गई इसका जवाब ढूंढा जा रहा है अनूप ओझा ने लिखा है कि जिस माफिया अति की पेशी के दौरान सुरक्षा में एक हजार से अधिक पुलिस पीएसी और आरएएफ के जवान लगाए जा रहे थे जेल से बायोमेट्रिक लॉक वाली प्रिजन वैन में लाया जाता था उसे दो दिन से धूमनगंज पुलिस थाने की साधारण जीप में लेकर घूमती रही अनूप आगे लिखते हैं कि इतना ही नहीं उमेश पाल हत्याकांड में प्रयुक्त असलहों की बरामदगी के लिए कसारी मसारी के जंगल में भी पुलिस अतीक अशरफ को लेकर जीप से ही टहलती देखी गई इस दौरान एक ही हथकड़ी की चेन में दोनों भाइयों के हाथ बांधकर घुमाया जाता रहा तीन दिनों से लगातार खड़े हो रहे हैं धूमनगंज के इंस्पेक्टर राजेश कुमार मौर्य का कहना था कि उनकी तबियत खराब हो गई थी जबकि अस्पताल के गेट पर शूट आउट से चंद सेकंड पहले तक अतीक सहज तरीके से बात करता नजर आ रहा था अशरफ ने भी स्वास्थ्य संबंधी किसी तरह की दिक्कत का जिक्र नहीं किया था यानी ऐसी नौबत नहीं थी कि दोनों भाइयों को लेकर अस्पताल जाया जाए तो अब इन सवालों पर हमेशा के लिए पर्दा पड़ चुका है मुख्तार अंसारी की मौत का राजनीतिक इस्तेमाल कैसे होगा आपको जल्दी ही बयानों में दिख जाएगा मुख्तार अपने अपराधों की सजा तो काट ही रहे थे 18 साल से जेल में थे और यही तो सजा होती है पुलिस की सुरक्षा में कोई गोली मारकर चला जाए कोई कोर्ट में गोली मार दे इसे हत्या कहते हैं समय पर कितनी बार अदालतों को जान के खतरे को लेकर सूचित किया गया यह भी देखना होगा कि यह किसका फेलियर है पुलिस का या कोर्ट का यह मुख्तार अंसारी का घर है यहां आई भीड़ किसी माफिया के भय से नहीं आई अगर मुख्तार अंसारी पर पैंसठ प्रकार के मुकदमे दर्ज हैं तो एक पक्ष यह भी है कि उन्होंने अनगिनत लोगों की मदद भी की यह वही लोग हैं जो मुख्तार की मदद को याद रखते हैं और मौत की खबर पर जमा हो गए इन्हीं लोगों ने मुख्तार को पांच बार विधायक भी बनाया और कई दलों ने मुख्तार अंसारी का राजनीतिक लाभ भी लिया बसपा और सपा की सरकारों में संरक्षण भी मिलता रहा और रियायत भी मुख्तार अंसारी के दादा डॉक्टर मुख्तार अहमद स्वतंत्रता सेनानी थे लंदन की डॉक्टरी छोड़कर गांधी और नेहरू के साथ काम करने आ गए डॉक्टर मुख्तार अहमद को 1927 में कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया मुख्तार के नाना ब्रिगेडियर मोहम्मद उस्मान को जिन्ना पाकिस्तान की सेना का जनरल बनाना चाहते थे मगर ब्रिगेडियर उस्मान ने इनकार कर दिया पाकिस्तान नहीं गए बाद में ब्रिगेडियर उस्मान पाकिस्तान की सेना से लड़ते हुए शहीद हुए और महावीर चक्र से सम्मानित किए गए मुख्तार अंसारी पर मुकदमे कई साल से दर्ज होते रहे पिछले सत्रह महीनों में उन्हें अठारह बार सजा सुनाई गई इसमें दो बार उम्र कैद की सजा शामिल है हिंदी अखबारों में इन मुकदमों की एक एक डिटेल छपी है मगर इसी तरह की डिटेल आपको उन्हीं अखबारों में इलेक्टोरल बॉन्ड को लेकर नजर नहीं आएगी अखबारों में मुख्तार अंसारी की मौत को बड़ा किया जा रहा है जिस तरह से एक एक जानकारी दी जा रही है उससे पता चलता है कि अखबारों के संपादकों और पत्रकारों के पास जानकारी बहुत है बस ये समझ नहीं आता कि चुनावी चंदे के धंधे के समय इनकी पत्रकारिता और जानकारी कहाँ चली जाती है इलेक्ट्रोनल बॉन्ड की खबरें तो अखबारों से लापता हो गई हैं अब इस हिस्से को ध्यान से सुनिए और ज्यादा ध्यान से और वीडियो पूरा देखिए 2022 में समाजवादी पार्टी और राजभर की पार्टी का समझौता हुआ मुख्तार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी ओम प्रकाश राजभर की पार्टी सुहेल पार्टी सुहेलदेव भारतीय समाज से विधायक बन गए नवंबर 2022 में जब ईडी ने अब्बास अंसारी को गिरफ्तार किया तब राजभर ने कहा कि अखिलेश के कहने पर अब्बास को टिकट दिया था वे कहने लगे कि अखिलेश ने उम्मीदवार चुना उन्होंने तो केवल सिंबल दिया लेकिन दो साल पहले दैनिक भास्कर की यह खबर देखिए राजभर बांदा जेल गए और उन्होंने मुख्तार अंसारी से मुलाकात की मुलाकात के बाद कहा कि मुख्तार की इतनी हैसियत है कि अपने बल पर चुनाव जीत सकते हैं भास्कर में राजभर का बयान छपा हुआ है कि मुलाकात पर बोलते हुए ओम प्रकाश राजभर ने कहा कि मुख्तार से मेरा उन्नीस साल का राजनीतिक साथ है भाजपा माफिया कहती है लेकिन यूपी सरकार में एक तिहाई लोग अपराधी हैं मैं व्यक्तिगत तौर पर उनका समर्थन करूंगा मुख्तार की इतनी हैसियत है कि वो अपने बल पर चुनाव जीत सकते हैं वे जहां से भी चुनाव लड़ने का फैसला करेंगे अपनी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़वाऊंगा कहा कि मुख्तार अंसारी को अपना मसीहा मानते हैं दोनों की मुलाकात एक घंटे चली थी इस समय ओम प्रकाश राजभर योगी सरकार में मंत्री हो गए हैं एनडीए का हिस्सा है बीजेपी के सहयोगी हैं कुछ दिन पहले उनका एक बयान चर्चित हुआ कि पीला गमछा पहनकर थाने जाने से दारोगा जी समझ जाएंगे कि मंत्री जी आए हैं किसी थाने पर जाओ मैं कहता हूं किसी थाने पर जाओ और वहां जाने के बाद थोड़ी सी दिक्कत है उस थाने पर जाओ सफेद गमछा मत लगाओ सफेद गमछा नहीं एक पीला गमछा लगा लो बीस पच्चीस रुपए का बाजार में मिलेगा इस गमछे को लगा के जाओ थाने पर जब आप थाने पर जाओगे तो तेरी शकल में ओम प्रकाश राजभर दरोगा जी को नजर आएंगे यह है पावर अब जाके बता देना कि मंत्री जी भेजे हैं दरोगा जी के पावर तो है नहीं कि मंत्री जी से फोन करें कि भेज लेगा कि नहीं बोलिए है पावर एसपी को भी पावर नहीं है डीएम को भी पावर नहीं है आज जिस मुकाम पे हम खड़े हैं डीजी को भी पावर नहीं है कि हमसे पूछे कि आपने भेजा है कि नहीं भेजा है मुख्तार अंसारी के करीब जाना उनसे दूरी बना लेना राजनीति के हिसाब से तय होता रहा है दो साल पहले राजभर मुख्तार को माफिया मानने से इनकार कर रहे थे आज उनकी क्या राय है वही बता सकते हैं मीडिया में छपा है राजभर ने चुप्पी साध ली है इस राजनीति को आंखें खोलकर देखिए जब आप किसी हत्या के पीछे के इतने सारे प्रसंगों को जोड़कर देखते हैं तो तस्वीर कुछ और नजर आती है जो किरदार आज हीरो बनते दिख रहे हैं उन्हें भी समझने में मदद मिल जाती है आप इस खबर को भी देखिए आठ मार्च की है इसी महीने की न्यूज एटीन की साइट पर है लिखा है ओम प्रकाश राजभर ने घोसी से अपने बेटे को उम्मीदवार घोषित कर दिया और ओम प्रकाश राजभर के बेटे अरविंद राजभर ने कहा कि मुख्तार अंसारी और अब्बास अंसारी का पूरा सहयोग मिलेगा हमने आपको बताया कि राजभर योगी सरकार में मंत्री हैं उनके बेटे घोसी से लोकसभा के उम्मीदवार हैं बेटा कह रहा है जेल में बंद मुख्तार अंसारी अब्बास अंसारी का समर्थन मिलेगा बीजेपी को बताना चाहिए कि उनके सहयोगी दल का एक उम्मीदवार उस व्यक्ति का समर्थन लेने की बात कर रहा था तब पार्टी ने क्या एक्शन लिया क्या राजनीति के लिए चुनाव जीतने के लिए बीजेपी ने इसे अनदेखा कर दिया कि भले मुख्तार के सपोर्ट से एक सीट आ जाए तो आ जाए कोई सवाल तो कर ही सकता है कि बीजेपी की सहयोगी पार्टी का उम्मीदवार मुख्तार से सपोर्ट क्यों मांग रहा था क्या उसे इस तरह से जीता हुआ बीजेपी को इस तरह से जीता हुआ सांसद चाहिए आज के दिन बीजेपी को यह हेडलाइन ट्वीट करनी चाहिए योगी सरकार के मंत्री ओम प्रकाश राजभर तो खुलकर कह रहे हैं और यह बाका छपा है 2019 का बयान है कि मैं देश का सबसे बड़ा गुंडा सिंह व मुख्तार मेरे दरबारी स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा है कि मुख्तार अंसारी की मौत नहीं हुई है हत्या की साजिश है मायावती ने उच्च स्तरीय जांच की मांग की है अखिलेश यादव ने कहा है कि जो हुकूमत जिंदगी की हिफाजत ना कर पाए उसे सत्ता में बने रहने का हक नहीं यूपी यूपी हाई अलर्ट पर है यूपी की राजनीति समंदर की तरह गहरी है जो नायक लगता है वह माफिया निकल आता है और जो माफिया होता है उसमें लोग नायक देख लेते हैं इस चुनाव के दौरान कई बड़ी घटनाएं हो गई जो आपको चुनावी मुद्दों से दूर ले जाती रही आप चाह कर भी अपनी खस्ता हालत पर चर्चा नहीं कर पाएंगे विपक्षी दल कांग्रेस को आयकर विभाग ने सत्रह करोड़ के नोटिस भेजे हैं सहयोगी बनने के बाद प्रफुल्ल पटेल के खिलाफ करोड़ों रुपए के घोटाले की फाइल बंद कर दी गई है यह चुनाव आप नहीं तय कर रहे हैं आपके लिए कोई और तय कर रहा है नमस्कार मैं रवीश कुमार